दोस्तों, आज मैं आपको खांसी जुकाम और गले के लिए स्पेशल चाय बता रही हूँ, क्योंकि सर्दी भी बहुत पड़ रही है और सबके गले भी खराब हैं। तो उसके लिए पैन लिया और उसमें मैंने 1.5 कप पानी का डाला। और इसी के चलते ही मैंने इसमें तुलसी के पत्ते डाल दिए हैं। और मैं ये 2 छोटी वाली इलायची लूंगी, जिसे मैं थोड़ा सा मोमदस्ते में पीस लूंगी। और मैंने इसे पानी में डाल दिया है। और इसी के चलते ही मैंने इसमें ये ग्रीन टी भी डाल दी है। और ये मेरे पास थोड़े से सौंफ हैं, इसे भी मैं डाल रही हूँ। और मैंने ये छोटा टुकड़ा अदरक का लिया, जिसे मैं हल्का सा मोमदस्ते में क्रश करके डालूंगी। और अब ये पानी के उबलने शुरू हो गई है, तो इसमें मैं 1 कप में 1 चम्मच चीनी डालूंगी। इसे मैं 1 कप के हिसाब से 1 चम्मच चीनी डालूंगी। आप अपने अपने टेस्ट के मुताबिक कम या ज़्यादा चीनी कर सकते हैं। और इसमें मैं ये 1 चम्मच से थोड़ी कम चाय पत्ती भी डालूंगी। देखिए दोस्तों, इसको मैं अच्छी तरह उबाल लूंगी। और फिर मैं इसमें वाहिगुरु का नाम लेते हुए ये 1 कप दूध डालूंगी। आप अपने हिसाब से दूध को भी कम या ज़्यादा कर सकते हो। और इसको मैं अच्छी तरह उबलने दूंगी। ये देखिए दोस्तों, इस चाय को अच्छी तरह उबालना है। ये देखिए दोस्तों, मेरी चाय का कितना अच्छा कलर आया है। अभी मैं इसको थोड़ा सा और उबाल रही हूँ धीमे पे, ताकि ये अच्छी तरह पक जाए। दोस्तों, आपको हमारी ये रेसिपी पसंद आए तो हमें लाइक कमेंट करना ना भूलना, और सब्सक्राइब करना भी ना भूलना। बेल आइटम को दबाना ना भूलना। देखिए दोस्तों, अब मैं इसे ग्लासों में छान लूँगी। दोस्तों, इस तरह मेरी सर्दी की जुकाम खांसी के लिए चाय तैयार हुई। अब मेरा बेटा जसपाल या स्नैना इसे पी के दिखाएंगे कि हमारी चाय कैसे बनी। तो फ्रेंड्स देखो, चाय बनाई है मम्मी ने
स्पेशल मतलब खांसी ज़ुकाम जैसे कोल्ड के लिए ये बहुत अच्छी चाय है। तो मुझे तो वैसे भी खांसी हो रही है, तो मम्मी ने बनाई है और हमने आप लोगों को भी रेसिपी बताई है ताकि आप लोग भी घर में बनाकर पी सकें। बहुत इजी और बहुत अच्छी बनती है। तो मैं आपको पी के बताती हूँ कि कैसी बनी है। आहा, आनंद आ गया। मस्त, बहुत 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 अच्छी चाय बनी है। एकदम सारी चीज़ों का इतना अच्छा फ्लेवर आ रहा है, बहुत अच्छा। इतना पीने से गले को आराम मिलेगा कि मज़े ही आ जाएगा। दवाइयाँ खाने से अच्छा है हम ऐसी चाय पिएं और अपने गले को ठीक करें। तो फ्रेंड्स, अगर आपको हमारी ये रेसिपी पसंद आए तो आप हमारे चैनल को लाइक सब्सक्राइब ज़रूर करना, साथ साथ बेल आइकन को भी दबाना ना भूलना, और चाय भी ज़रूर बनाकर पी लेना, सबका गला ठीक हो जाए ताकि। तब तक अगले वीडियो के लिए बाय बाय।